आप खुद देख लो, इस फोन की कंडीशन देख लो आप, ये है बनने लायक, पर मैं बनाऊंगा क्यों? क्योंकि मुझे नॉलेज है। जिस बंदे को नॉलेज है ना वो बनाएगा भाई, उसने टाइम बिताया है, टाइम दिया है इस काम को। ये नहीं कि इधर गया इंस्टीट्यूट में, उधर गया 20,000 दिया, 10,000 दिया, ऑनलाइन 2,000 दिया, कोर्स कर लिया, इससे मोबाइल रिपेयरिंग नहीं होती मेरे भाई। करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, करते जाओ, एक ना एक दिन राजा जरूर बनोगे। हाँ मेरी जान।